हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप सभी लोग। आई होप आप सभी अच्छे होंगे और अच्छे से अपनी एमबीबीएस की पढ़ाई कर रहे होंगे। तो दोस्तों, अपन काफ़ी टाइम बाद मिले। फर्स्ट ऑफ ऑल उसके लिए तो मैं सॉरी चाहता हूँ, क्योंकि थोड़ा बहुत मेरे एग्जाम भी थे, बाकी दिवाली वेकेशन, तो मैं थोड़ा कंटेंट भी प्रिपेयर, हालांकि कंटेंट प्रिपेयर रखा था लेकिन मैं वीडियो अपलोड नहीं कर पा रहा था, तो उसके लिए मैं आपको तहे दिल से सॉरी बोल रहा हूँ। लेकिन आज जो अपन कंटेंट लेके आए, दैट इज़ मोर इम्पोर्टेंट, मोस्ट इंपॉर्टेंट, जो कि आपको जनरली एक थोड़ा बेसिक लेवल पर आना चाहिए। बाकी आप जब जनरली पीजीस वगैरह करेंगे तब आपको वहाँ पर समझ में आएगा। ठीक है दोस्तों। तो दैट इज अ टाइप ऑफ ब्रीथिंग साउंड। जो अपन ब्रीथिंग साउंड सुनते हैं अपने जो भी रेस्पिरेटरी सिस्टम है उसके द्वारा, जो भी अलग अलग पेशेंट आते हैं अलग अलग डिसीजेस के अकॉर्डिंग, तो वहाँ पर अपन अलग अलग साउंड सुनते हैं। तो मैं आज आपको वो जस्ट आपको साउंड बताऊंगा किस तरह से वो साउंड अपन को अपने स्थितियों में अपन सुन पाते हैं। ठीक है। तो मैं जनरली क्या, वो मैंने साउंड थोड़ा वोकल जो भी है वहाँ से साउंड लिया है, वो आपको मैं थोड़ा डिस्क्रिप्शन दे दूंगा। तो सबसे पहले अपन देख लें, जनरली अपन देखते हैं तो टाइप्स ऑफ जो ब्रीथिंग साउंड्स रहते हैं अपने, जनरली टू टाइप्स के ब्रीथिंग साउंड रहते हैं। एक जनरली अपने नॉर्मल साउंड रहेंगे, एक कुछ एबनॉर्मल रहेंगे। नॉर्मल अपने तीन तरह के आते हैं, क्या क्या, वेस्कुलर, ब्रोंकोवेस्कुलर आ जाएगा और ब्रोंकियल साउंड आ जाएगा, थ्री टाइप्स। उधर एबनॉर्मल में आपको ऑब्वियस सी बात है, जो डिसीज रहेंगे तो उसमें आपके जनरली ज़्यादा रहेंगे, जैसे आपका क्रैकल्स हो जाएगा, वीज हो जाएगा, स्ट्राइडर हो जाएगा जो कि सबसे इंपॉर्टेंट रहता है, प्लूरल रब हो जाएगा, या फिर अपना जैसे कि मैंने बताया ब्रोंकोवेस्कुलर। ठीक है, मैं आपको ऊपर थोड़ा लिख दूंगा। अपन का मेन काम है आपको कि वो साउंड का नाम क्या है, वो कैसा अपन को अपीयर होता है। मतलब अब जब आप स्टेथो लगाते हो, आप जनरली जब स्टेथो यूज करते हो, तो आप कहाँ पर मतलब उसको कैसे सुन पाते हो, वो वाली बात है। जब आप लगाते हो, हार्ट साउंड में लगा रहे हो, कहीं भी लगा रहे हो लंग्स में, तो आप जनरली वहाँ पर देख सकते हैं। ठीक है। तो वो मैं आपको एक एक करके यहाँ पे बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले अपन देखते हैं जो अपना नॉर्मल साउंड है, दैट इज वेस्कुलर साउंड। तो वेस्कुलर साउंड आपको कैसा सुनाई देगा, अब जनरली ये देखिए, मैं आपको एक ऑडियो सुनाऊंगा, दैट इज अ वेस्कुलर साउंड का। तो आप वहाँ पर देखिए, ये देखिए, आप एक बार सुनिए। ठीक है। तो आपने ये सुना वेस्कुलर साउंड। नेक्स्ट इज अपना आ जाएगा क्या, अपना ब्रोंकोवेस्कुलर आ जाएगा। तो ब्रोंकोवेस्कुलर में आपको सुना देता हूँ, दैट इज ब्रोंकोवेस्कुलर। इस तरीके से सुनाई देगा वो। नेक्स्ट आता है जो कि अपना क्या है, ब्रोंकियल साउंड। ब्रोंकियल साउंड भी थोड़ा सिमिलर वैसा है। तो आपको एक डिफरेंशिएटिंग फीचर लगना चाहिए कि हाँ एक ऐसा है, ऐसा नहीं है। ठीक है। ये तो है अपने क्या, तीनों की तीनों अपने नॉर्मल साउंड, जो कि आपको जनरली नॉर्मली सुनाई दे जाएंगे। एक जो जनरली रहते हैं, दैट इज एबनॉर्मल साउंड। एबनॉर्मल साउंड ये अपन को जरूरी है पता करना कि हाँ इसके के साउंड कौन सा है कौन सा नहीं, क्योंकि आपको डिसीज इसके अकॉर्डिंग आएगी। तो जनरली आप सबसे पहले आप देखेंगे तो आपको क्रैकल साउंड सुनाई देगा। तो क्रैकल्स में आप जनरली देखते एकदम क्रैक्स टाइप के आपको जनरली रहेंगे। इसमें जो टाइम और कोर्स उसका जो रहता है वो थोड़ा डिफरेंट रहता है। तो आपको मैं यूट्यूब प्ले करके बताता हूँ, आप पहले वो सुनिए। ये था अपना क्रैकल साउंड। नेक्स्ट आता है अपना विजिंग साउंड, एकदम सीटी जैसे बजेगा, जो विसल होती है उसकी तरह से म्यूजिकल साउंड रहेगा। ठीक है। तो एक जनरली वो वाला साउंड रहता है। तो आप इसको भी सुनिए जरा पहले। आपने सुना क्या, विजिंग साउंड। नेक्स्ट इज रोंकाई साउंड। रोंकाई साउंड जो कि जिसमें जनरली विजिंग साउंड की तरह ही होता है, लेकिन इसकी पिच क्या रहती है एज कम्पेयर टू विजिंग साउंड, थोड़ी कम रहती है। तो दैट इज अपना हो गया क्या, रोंकाई साउंड। ठीक है। ये था अपना रोंकाई साउंड, सुना आपने। ठीक है। अब आते हैं अपना ब्रोंकोवेस्कुलर साउंड, जनरली जो कि सॉरी ब्रोंकोवेस्कुलर नहीं, स्ट्राइड साउंड पे आ जाते हैं। स्ट्राइड साउंड पे जो कि जनरली अपना रहता है एयरवे, जो अपर अपर एयरवे रहता है अपना, अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक रहता है, उसका जो साउंड रहता है मेनली वो रहता है, दैट इज जनरली लाउड भी रहता है, थोड़ा स्ट्राइडर भी रहता है। इसमें दो कंडीशन आती है अपनी जनरली, एक तो आपका इंस्पायरेटरी होगा, एक आपका एक्सपायरेटरी होगा जनरली जो रहता है। तो आप उसमें उसमें आपको जनरली दो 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 फेज में अलग अलग साउंड सुनाई देने को होती है। बाकी मैं आपको स्ट्राइड कैसा होता है वो आपको मैं सुना देता हूँ, देखिए ऐसा आप पहले देखिए। ठीक है। अब आपने क्या सुना, स्ट्राइड साउंड भी सुन लिया। ठीक है। अब आपके थोड़ा प्लूरल रब साउंड है, तो प्लूरल रब भी अपन, प्लूरल रब साउंड दैट इज नॉन म्यूजिकल साउंड, कोई इसमें म्यूजिकल ट्यून वगैरह नहीं हो, एकदम जनरली बोथ फेजेस में आपके जनरली इंस्पायरेटरी हो या फिर एक्सपायरेटरी। जब आप
सांस इंस्पायर कर रहे हैं या एक्सेल कर रहे हैं, तो दोनों कंडीशन में आपको जनरली प्लूरल साउंड सुनाई देगा। ठीक है, तो आपको एक बार वो भी सुन लीजिए। ठीक है, तो देखो दोस्तों, मैंने आपको जनरली क्या सारे साउंड सुनाए, आपको मैंने पहले नॉर्मल साउंड सुनाए, अब नॉर्मल साउंड सुनाए। मेनली आपका था कि आपको जो जनरली साउंड है वो आपको पता होना चाहिए कि हाँ इस तरह का स्ट्राइडर होता है, इस तरह का रोंकाई साउंड होता है। ठीक है, बाकी अपन फिर इसकी जनरली जैसे अपन ने देखा रोंकाई साउंड है उसके बारे में थोड़ा अपन ने पढ़ा, स्ट्राइडर के बारे में थोड़ा पढ़ा, वीजिंग साउंड के बारे में थोड़ा पढ़ा। ये जनरली अपन को वहाँ डिफ्रेंशिएट करने आने चाहिए। जैसे कोई भी टीबी का पेशेंट आता है उसमें अपन देखते हैं वीजिंग साउंड आ रहा है, किसी में रोंकाई साउंड आ रहा है, तो वो जनरली अपन को देखता है। अस्थमा का पेशेंट है तो आपको उसमें वीजिंग साउंड मिलेगा, सीओपीडी का। तो जनरली एक कॉमन साउंड है जो कि आपको जनरली पता होना चाहिए। ठीक है दोस्तों, तो ये छोटा सा वीडियो था मेरा, ज़्यादा कुछ नहीं था, आपको जस्ट इसमें आपको मैं उसके ऑडियो साउंड सुनाना चाह रहा था ताकि आप एक कंपेयर कर पाएँ बीच में कि हाँ ये दैट इज अ साउंड विद दिस। ठीक है, हाँ भाई ये वाला पेशेंट है तो इसमें जनरली अपन को ये वाला साउंड, तो आप डिफ्रेंशिएट कर पाएंगे। आप किसी भी आपके जो भी फैकल्टी उसने बोल दिया चलिए साउंड बताइए कौन सा है, तो आप एक बता पाएंगे हाँ यार मैंने सुना तो था एक स्ट्राइडेड टाइप का साउंड आ रहा है ऐसा कुछ। ठीक है, फिर आप उसकी जो भी पैथोलॉजी या फिर जो भी क्या कॉज है, क्या क्या कॉजेज हो सकते हैं वो आप बता सकते हैं। ठीक है, तो उसका एक अलग मैं वीडियो लेके आऊँगा कि क्या क्या कॉजेज हो सकते हैं। तब तक आप मेरा जनरली ये ऑडियो साउंड था कि आपको किस साउंड का कैसा सुनाई दे रहा है। ठीक है दोस्तों, तो एक छोटा सा वीडियो था, बाकी आप ऐसे ही मेरे चैनल को सपोर्ट करते रहें, और अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो इसको लाइक शेयर सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों तक शेयर करें। थैंक यू सो मच दोस्तों, और नेक्स्ट वीडियो में बहुत जल्दी मिलते हैं। थैंक यू सो मच।